वो आलसी बंदर बस दिन भर सोता रहता है। जा मेरे लिए समंदर से कछुआ का झुंड पकड़ ला। ठीक है माँ, जाता हूँ। मेरी माँ तो मुझ पे अब पानी डाल देती है। आज समुद्र से बहुत बड़ा कछुआ का झुंड पकड़ कर लाऊंगा। तब तक दोस्तों आप लोग हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। वो पेंगुइन, हट जा मेरे रास्ते से, वरना मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, समझा? पेंगुइन को तो मार दिया, अब कछुआ का झुंड ढूंढना है। वो कछुआ का झुंड, चल मेरे साथ, नहीं तो तुम्हें भी उस पेंगुइन की तरह पापड़ बना दूंगा, समझा? लगे माफियास, कदे जेल कदे बेल, लगे माफियास। माँ जल्दी बाहर आओ, देखो मैं कछुआ का झुंड ले आया। अरे वाह मेरा शेर, तू तो सच में कछुआ का झुंड ले आया।